नमस्कार दोस्तों। मौसम जब बदलता है तो अक्सर एक बीमारी बड़ी कॉमन होती है। कोल्ड, फ्लू, खांसी, गला खराब, ये आम तौर पर देखने को मिलता है। ऐसे तो आजकल ये बीमारी पूरा साल ही होती है, लेकिन जब चेंज ऑफ सीज़न आता है तो उसमें विशेष रूप से ये रोग बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। क्या कर सकते हैं आप कि आप इस रोग से बचे रहें और अपने शारीरिक जो शक्ति है, जो आपकी इम्यूनिटी पावर है, उसको भी आप बनाए रखें, उसको नष्ट ना करें। क्योंकि जब भी कोल्ड होता है, कफ़ होता है, तुरंत आप जो है कोई ना कोई दवाई लेते हैं। 5 दिन का कोई एंटीबायोटिक का कोर्स लेंगे या कोई और ऐसी दवाई लेंगे, उससे रोग आपका थोड़ा सा ठीक हो जाता है, लेकिन शरीर की शक्ति जो है आपकी कमज़ोर हो जाती है, रोग प्रतिरोधक शक्ति आपकी कमज़ोर हो जाती है। तो अच्छी चीज़ें हैं, आपके आसपास बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, उन्हीं के बारे में हम आपको हमेशा बताते हैं और बहुत सारे लोग इसका प्रयोग करते हैं। हमें बड़ी खुशी है कि हमारे पास हज़ारों की तादाद में लोग जो है ईमेल करते हैं, फ़ोन करते हैं और धन्यवाद देते हैं कि जी आपका नुस्खा हमने प्रयोग किया, बहुत फ़ायदा हुआ। कितने सारे टेस्टिमोनियल्स हमारे पास हैं। तो कोल्ड फ्लू से बचने के लिए क्या करें? जब भी आपको कोल्ड होता है, अक्सर थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। पहले देखें, आम तौर पर कफ़ का प्रकोप इसमें ज़्यादा देखने को मिलता है। तो तली चीज़ें, बहुत ज़्यादा जो है चिकनाई वाली चीज़ें, ये पनीर वगैरह, चीज़ आजकल बहुत खाते हैं लोग, दही, कोई भी हैवी चीज़ का सेवन आपको नहीं करना है। कोई भी ऐसी चीज़ों का सेवन नहीं करना है, मिठाई विशेष रूप से, जो कफ़ बनाती है। क्या करना है? सबसे सिंपल अदरक होती है। अदरक थोड़ी ले लीजिए, ताज़ा अदरक, उसमें साथ में अगर 2-3 लौंग डाल दें, 2-3 काली मिर्च डाल दें, तुलसी के पत्ते हों तो 3-4 तुलसी के पत्ते डाल करके एक बढ़िया जो है उबाल करके उसको काढ़ा कहिए या उसको आप जिंजर टी बोलिए, कुछ भी बोलिए, वो आप गर्म करके बनाइए। थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए, बहुत गर्म में शहद नहीं मिलाना चाहिए, थोड़ा ठंडा हो जाए तो उसमें शहद मिला करके गरम गरम पिए, हल्का गुनगुना। तो उससे बहुत रिलीफ मिलता है, तुरंत रिलीफ मिलता है आपको, और आपकी शारीरिक शक्ति भी बनी रहती है। किसी प्रकार का आपके शरीर में कोई कमजोरी नहीं आती, इससे शक्ति भी मिलेगी और आपका रोग भी ठीक होगा। गले के लिए बहुत अच्छा, गर्म पानी में थोड़ी हल्दी डालें और हल्दी के साथ उसमें थोड़ा नमक, वो भी बहुत अच्छा रहता है, नमक डाल करके और गरारे कर लीजिए उससे। बहुत ज़्यादा कई बार चिपका होता है तो हम कहते हैं थोड़ा सा जो है काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं। तो उससे गरारे करने से बड़ा फ़ायदा होता है। और सिंपल तो आपको मालूम है, गर्म पानी में नमक डाल के गरारे करने से भी आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। इसी प्रकार से दालचीनी नींबू के रस में मिलाएं, थोड़ा सा नींबू का रस लें, 1 टेबल स्पून 10 मिलीलीटर की करीब, उसमें जो है लगभग आधा चम्मच दालचीनी और थोड़ा शहद मिला करके अच्छा पेस्ट बन जाएगा। इसको आप सेवन करिए सुबह शाम, ऊपर से हल्का सा गुनगुना पानी पिए, बहुत बढ़िया अच्छी चीज़ है, फ़ायदा करती है। छोटी छोटी सी चीज़ें आपके घर में रखी हुई हैं जिनका आप अक्सर कभी प्रयोग नहीं करते हैं। इवन हल्दी जो है अपने आप में बहुत गुणकारी है। हल्दी को आप थोड़ा दूध में डाल करके, विशेष रूप से अगर सूखी खांसी आपको जब है, तो वहाँ दूध का सेवन थोड़ा किया जा सकता है। कई बार उसमें दूध में घी डाल करके भी हम बताते हैं, क्योंकि अंदर से लुब्रिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो ये चीज़ें जो हैं आप घर में बैठे बैठे अगर करेंगे तो आपको जो है कई चीज़ें आपको मालूम चलेंगी कि कितना, एक तो इसमें जो हमारी रसोई में जो हमारी चीज़ें रखी हुई हैं, इनमें मेडिसिनल कितनी क्वालिटीज़ हैं। दूसरा जो है, आप अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आपकी एक आदत बनेगी। बहुत सारे लोग हैं हमारे पास आते हैं, उनको जब रोग कोई आता है तो पहले वो आयुर्वेद को ही ट्राई करते हैं। हमने क्योंकि एक अभियान ये शुरू किया काफ़ी सालों से कि आयुर्वेद फर्स्ट, पहले आयुर्वेद, बाद में कहीं और। जैसे अभी अब आप क्या करते हैं, अभी उल्टा करते हैं आप। अभी जब कोई रोग होता है तो पहले आप किसी और सिस्टम में जाएंगे, मॉडर्न मेडिसिन में जाएंगे। आयुर्वेद लोग लास्ट में आते हैं, जब कहीं से आराम नहीं आता तो लास्ट में। मैं आपको कहता हूँ कि आयुर्वेद में पहले आ जाइए। अगर हमसे नहीं होगा ठीक तो फिर कहीं भी चले जाइए, आपको ऐसी बात नहीं। तो उससे आपको जो है एक बेनिफिट ये होगा कि आपका शरीर में जो है इम्यूनिटी बनी रहेगी, आपका शरीर शुद्ध रहेगा। आयुर्वेद में हम चिकित्सा केवल लक्षणों की नहीं करते, आपकी इम्यूनिटी को भी बना के रखते हैं, आपका पेट भी साफ़ करते हैं, आपकी अग्नि का भी ख्याल रखते हैं, आपका जो है जो चैनल्स हैं उनको भी हम साफ़ रखते हैं, एंड ऑफ कोर्स आपके माइंड का भी ख्याल रखते हैं। आयुर्वेद में माइंड को हम भूलते नहीं हैं। हम माइंड, अगर कहीं लगता है हमें कि किसी मरीज़ के बहुत ज़्यादा जो है एंग्जाइटी है, बहुत ज़्यादा उसको टेंशन है, बहुत ज़्यादा फियर है, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है,
तो उसके लिए साथ में दवाई देते हैं, क्योंकि कभी कभार उसके कारण ही हीलिंग नहीं हो पाती। तो इन चीज़ों को हम आप तक पहुंचाते हैं और हमारा एक ही उद्देश्य है कि आप लोग थोड़ा सा जो है प्रेरित हों, थोड़ा सा उत्साहित हों और आयुर्वेद की तरफ एक कदम बढ़ाएं। बाकी हमारे पास सब सामान तैयार है आपके लिए, एक कदम आप जीवा की तरफ बढ़ाएं। हमारे डॉक्टर्स, हमारी पूरी सपोर्ट टीम, हमारे सीनियर डॉक्टर्स, हमारी रिसर्च की टीम, हमारे जो है पूरा जो मैन्युफैक्चरिंग के जो हमारे जो क्लासिकल मेडिसिन जो हम तरीके से बनाते हैं, सब लोग आपकी सेवा में हाजिर हैं। एक कदम जीवा की तरफ बढ़ाना है और उसके लिए सिंपल है 0129 4040 ये फ़ोन नंबर आपको याद रखना है, इसको सेव करना है अपने फ़ोन में। ये नंबर आप डायल करें, जीवा के डॉक्टर्स आपके साथ होंगे। थैंक यू वेरी मच। नमस्कार।